हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। आज मैं आपके साथ हूँ, आपके मैम। आज हम करते हैं साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट KLMNOPQRSTUVWXYZ तक करते हैं इनकी साउंड्स। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट के की साउंड आती है क। क्या साउंड आती है? के की साउंड क। क क ख काइट। के की साउंड क काइट। क किंग किंग। की की काइट काइट। किंग की की काइट किंग की। ये के की साउंड के की साउंड ख। अब चलते हैं नेक्स्ट साउंड्स ऑफ अल्फाबेट एल। एल की साउंड ल। एल की साउंड ल। क्या साउंड है? ल। देखें, एल की साउंड ल। लाइन लाइन। लाइन। लैम्प। लीफ। ल लीफ। लाइन। देखिए, सबसे पहले एल, तो इसको शुरू से करना है लाइन। लैम्प। लीफ। लीफ। इस तरह से एल की साउंड ल। इसको जहाँ पर भी एल होगा उसको क्या रीड करना है? ल। क्या रीड करना है? क्या आवाज देनी है एल को? ल। जहाँ एल होता है क्या देना है आवाज? ल। ओके, नेक्स्ट चलते हैं साउंड ऑफ अल्फाबेट एम। एम जहाँ भी होगा उसका साउंड देनी है म। क्या साउंड देनी है? म। म मून। मून। चंदा मामा। म मून। मैंगो। मैंगो। मंकी। मंकी। देखिए, मून, मैंगो, मंकी। यहाँ पर म की साउंड, एम की साउंड म। जहाँ पर एम होगा वहाँ पर आपने साउंड कैसी निकालनी है? म। क्या साउंड? म। वेरी गुड। नेक्स्ट चलते हैं साउंड ऑफ अल्फाबेट एन। एन की साउंड न। एन की साउंड न। क्या साउंड? न। जहां पर एन होगा तो उसको क्या रीड करना है? न। क्या साउंड देनी है उसको? न। आप भी रिपीट करें, न। एन की साउंड न। जहां एन होगा न। एन न। नेस्ट। न नेट। न नर्स। न नेट नेस्ट। न नेस्ट। न नेट। न नर्स। अब ये आपकी साउंड्स थी न एन साउंड। अब देखें फिर से न के कुछ एग्जांपल है। एन न नंबर। न नोज। न नंबर। न नंबर। साउंड्स ऑफ ओ। साउंड्स ऑफ ओ की 4 साउंड्स है। अ। ओ को हम ओ भी रीड करते हैं। ओ, ओ, वो। कौन कौन से साउंड? ओ, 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 वो। ओ, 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 वो। जब ओ होगा उसको ओ भी रीड करते हैं, ओ भी रीड करते हैं, और कौन से साउंड देते हैं? ओ। कौन से साउंड? ओ। वो भी रीड करते हैं।
अब एग्जाम्पल करते हैं इसके। सबसे पहले करते हैं साउंड्स ऑफ अल्फाबेट ओ। ओ साउंड, कौन सी साउंड? ओ साउंड। अब ओ को हम ओ रीड करते हैं कब? कुछ एग्जाम्पल करते हैं। ओशन, ओशन, ओशन मतलब समुद्र। ओपन, ओपन, ओपन बुक। ओशन, ओ ओ ओशन, ओ ओ ओपन, ओ ओ ओशन, ओ ओ ओपन। ये हमारा ओ साउंड। जब हम ओ को ओ रीड करते हैं, ओ को ओ रीड करते हैं, ओशन, ओपन। और आप इस तरह से नए वर्ड खुद ढूंढिए, देखें कहाँ कहाँ ओ को ओ रीड करते हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं साउंड ऑफ अल्फाबेट ओ। ओ साउंड। और ओ की आवाज कैसे निकालनी है? ओ, लिप्स गोल करने हैं, खोल के रखने हैं और आवाज पीछे से कंठ से निकालनी है, गले से पीछे से निकालनी है आवाज। ओ ओ ओ, ओ की साउंड ओ। ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच। अपने लिप्स गोल करके मुंह खोल के रखने हैं, आवाज गले से पीछे से निकालनी है। ऑस्ट्रिच, ओ ओ ऑस्ट्रिच। ओ ओ आउल, आउल। ऑरेंज, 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 ऑरेंज। ऑस्ट्रिच, आउल, ऑरेंज। ऑस्ट्रिच, आउल, ऑरेंज। ओ साउंड। नेक्स्ट, साउंड ऑफ अल्फाबेट ओ। जब इसकी अ साउंड आती है, कौन सी साउंड? अ साउंड, अ साउंड। कैसे आएगी अ साउंड? देखें, ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन। ऑनियन, ऑनियन, ऑनियन। इसको ऑनियन ऑनियन नहीं रीड करते हैं, ऑनियन। अ ऑनियन, अ ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन होता है जितने सारे लोग काम करते हैं, डॉक्टर है, नर्स है, टीचर है, इंजीनियर है, या किसी भी डिपार्टमेंट में कोई काम करते हैं, फार्मर है, जो आदमी काम करते हैं और उसे कहते हैं ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन मीन्स पेशा, किस काम को कर रहे हैं। ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन, अनियन, ऑक्यूपेशन, अनियन, अनियन। ये इसकी साउंड अ साउंड। कौन सी साउंड? अ साउंड। देखो सबसे पहले ओ है, ओ को हम या ओ रीड नहीं कर रहे हैं इन वर्ड्स में, क्या रीड कर रहे हैं? अ रीड कर रहे हैं। ओ अ अनियन, अ ऑक्यूपेशन, अ ऑक्यूपेशन। इसके लिए आपको अभ्यास करना होगा ताकि आप हर साउंड को जान जाए, हर वर्ड पर अभ्यास करना होगा। और नेक्स्ट चलते हैं साउंड ऑफ अल्फाबेट ओ। ओ की साउंड जब वो आती है, हाँ जी, कई बार कुछ वर्ड में, रेयर केसेस में, लगभग 1-2 केसेस में ओ की साउंड वो आ रही है। कौन सी आ रही है? वो। एग्जाम्पल, जैसे कौन सी साउंड? वो, वन। क्या साउंड आ रही है इसमें? अगर वन की स्पेलिंग देखेंगे तो क्या साउंड है? वन, वंस। क्या है? वन, ओ एन ई। ओ से शुरू है वर्ड, लेकिन इसको वो हम रीड करते हैं। क्या करते हैं? वो वंस, वो वन, वन, वंस, वंस, एक बार। तो इस तरह से हमने देखा वो किस या ओ की साउंड वो दे रहा है, और ये लगभग इक्का दुक्का केसेस हैं। बाकी जो हमने प्रीवियस किए, अ की साउंड, ओ की साउंड कौन कौन सी है, वो उस तरह से हम करेंगे। कौन कौन सी साउंड है, फिर से रिपीट करते हैं।
ओ की साउंड ओ आती है, ऑक्स ओशन ओपन, और ओ की साउंड देता है ऑस्ट्रिच आउल ऑरेंज, ऑस्ट्रिच आउल ऑरेंज, और साथ में अ भी दे रहा है ओ की साउंड। कैसे? ऑक्यूपेशन अनियन, ऑक्यूपेशन अनियन। अब नेक्स्ट चलते हैं, और लास्ट में कौन सी साउंड दी थी? वो की साउंड दी थी। कौन सी साउंड? वो की साउंड। वन वंस, वन वंस। नेक्स्ट चलते हैं आप, साउंड ऑफ अल्फाबेट पी। पी जहां पर भी होगा उसको पो रीड करना है। क्या रीड करना है? पो। पी जहां पर भी होगा क्या करना है? प प प। प साउंड इसकी आती है। प प पिकॉक, प प पिकॉक। प प पैरट, प प पैरट। प प पिकॉक, प प पैरट। यहाँ पर इसकी साउंड पो आ रही है। पैरट, पिकॉक। ओके, अब देखते हैं, यहाँ पर फिर से एग्जाम्पल करते हैं। प प पोटैटो, प प पिलो, प प प प पोटैटो, प प पिलो। पी पो, पी पो। इसको पी मत पढ़ो, इसको क्या रीड करना है वर्ड के अंदर? पो। क्या रीड करना है? प प पिलो, प प पोटैटो, प प पिलो, प प पोटैटो। नेक्स्ट चलते हैं, साउंड ऑफ अल्फाबेट क्यू। साउंड ऑफ अल्फाबेट क्यू। अब हमेशा ध्यान रखना है, जो क्यू वर्ड है, क्यू अल्फाबेट है, सॉरी क्यू अल्फाबेट है, उसके साथ हमेशा यू लगा होता है। हमेशा वर्ड के अंदर अकेला क्यू नहीं होगा, ये अपने साथ यू की साउंड साथ में लाता है, और क्यू की साउंड यहाँ पर क्वो आता है। क्या आता है? क्वो। क्या आएगी? क्वो, क्वो, क्वो। क्या साउंड आती है? क्वो। और हमेशा ध्यान रखें, जहां पर भी क्यू होगा, क्यू के पीछे साथ में यू लगा होगा। ये एसेंशियल है, जरूरी है। अब देखते हैं एग्जाम्पल में, क्यू की साउंड क्वो, क्यू की साउंड क्वो। ये है क्यू, रजाई है क्विल्ट, क्वीन, क्विल्ट, क्वीन, क्विल्ट, क्वीन। देखें, क्वो, क्यू के पीछे यू, क्यू के पीछे यू, और इसकी कैसी साउंड देनी है? क्वो, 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 क्यू, क्विल्ट। क्विल्ट मीन्स रजाई। ये देखो, क्यू, क्यू क्यू क्वो, क्यू क्यू यू क्वो। क्वीन, क्वीन, क्वीन। नेक्स्ट चलते हैं, साउंड ऑफ फिर से एग्जाम्पल करते हैं इसके, क्वो के। क्वेल, क्वेल, क्या है ये? क्वेल। वर्ड का नाम क्वेल, क्विल, क्विल, क्वेल, क्विल। हमेशा क्यू के बाद यू आ रहा है। क्वेल, क्वेल, क्विल, क्वेल, क्विल। क्यू की आवाज क्वो, क्यू की आवाज क्वो। हमेशा याद रखना, जहां पर भी क्यू होगा उसको क्या रीड करना है? क्वो रीड करना है, और साथ में क्यू के पीछे यू भी लगा होगा साथ में। अब नेक्स्ट चलते हैं, साउंड ऑफ अल्फाबेट आर। आर की साउंड र, आर की साउंड र। क्या साउंड आती है आर की? र साउंड। अब देखें, आर की साउंड र। जहां पर आर होगा हमेशा उसको रीड करना है र, र र। कैसे आवाज देनी है? र। यहाँ पर रो र रोज, रो र रोज, र र रेडिश, र र रेडिश, र र रेड,
र रेड, र रोज, र रेडिश, र रेड, र रेड, र रोज, ये देखें, र रेडिश, र रेड। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब है साउंड ऑफ अल्फाबेट एस। एस आपने देखा, उसकी साउंड क्या देनी है? 2 साउंड्स आती हैं उसकी, और 2 साउंड्स कौन सी हैं? वन है स, जहां पर एस होगा उसको क्या रीड करना है? स। क्या रीड करना है? सो। लेकिन दूसरी आवाज भी है, और वो है ज। जो नहीं, जो से जग, जो साउंड अलग है। ये जो के नीचे जब बिंदु होता है तो उसे कहते हैं ज। सबसे पहले करते हैं एस की स साउंड। एस की स साउंड, स। एस जहां पर भी होगा क्या रीड करना है उसको? कैसी आवाज देनी है? स सन, स स्टेयर्स, स स्पाइडर, स सन, सन, स स्टेयर्स, स स्पाइडर। ये हमारी एस की साउंड स, एस की साउंड स। अब इसके बाद करते हैं एस की साउंड ज। कैसे साउंड? ज घसीट की आवाज निकालनी है, टंग आगे ऊपर दांत में लगानी है, और जो नहीं, जो से जग, जो दूसरा साउंड है, लेकिन इसकी साउंड क्या है? ज। नीचे बिंदी है तो इसको रीड करना है ज, आवाज घसीट के देनी है। और कई बार हम एस की साउंड ज भी निकालते हैं, जैसे यहाँ पर देखें, HOSE, HOSE, हॉज। क्या है? HOSE, हॉज। यहाँ पर एस लगा है, देखो यहाँ पर एस है, क्या रीड करते इसको? हॉज। यहाँ पर एच की साउंड कैसी आ रही, एस की साउंड कैसी आ रही है? ज। म्यूजिक, म्यूजिक, ज। नोज, देखें, हॉज, हॉज। म्यूजिक, म्यूजिक, नोज, नोज। देखो यहाँ पर एस लगा है लास्ट में, लास्ट से पहले, तो इसकी साउंड कैसी आवाज आ रही है? ज की आवाज आ रही है। हॉज, हॉज। म्यूजिक, म्यूजिक, म्यूजिक। यहाँ पर ज ई का जिक। नो के लिए हमने एन के लिए नो रीड किया, नो ज। यहाँ पर एस की साउंड हम सो नहीं रीड करते हैं, ज रीड करते हैं। जैसे यहाँ पर इसको नोस नहीं पढ़ते हैं, यहाँ पर इसको म्यूजिक नहीं पढ़ते हैं, होस नहीं पढ़ते हैं, क्या रीड करेंगे? होज, हॉज। म्यूजिक, नोज, ज, नोस नहीं, नोज। ओके, यहाँ पर एस की साउंड हम क्या करते हैं? ज करते हैं। साउंड्स ऑफ अल्फाबेट टी। टी की साउंड 2 साउंड्स हैं, तो। अब इसके एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले साउंड ऑफ अल्फाबेट टी, ट। जहां पर भी टी होगा उसकी आवाज कैसी देनी है? ट। कैसी आवाज देनी है? ट, टॉयज, टॉयज, टॉयज। ट्रेन, ट्रेन। ट्री, टैप,
टो टॉयज, टो ट्रेन, टो ट्री, टो टैप। इस तरह से ये थी हमारी ट। अब है साउंड ऑफ टी की तो साउंड। तो भी होती है दूसरी साउंड तो देखते हैं। तो की साउंड ताजमहल कैसे है? तो ताज, तो ताज, ताजमहल। तो तन्वी, तो तब्बू, तो तांत्या। इस तरह से हम तो की साउंड भी टी को देते हैं। ओके। साउंड्स ऑफ अल्फाबेट यू। यू की 3 साउंड्स है, यू, अ, उ। यू को हम रीड करते हैं, साउंड देते हैं यू, अ, उ। कई बार इसको यू रीड करते हैं, कई बार इसको अ रीड करते हैं, कई बार इसको उ रीड करते हैं। देखते हैं एग्जाम्पल। साउंड्स ऑफ अल्फाबेट यू, जब इसको यू रीड करते हैं, हमने यू को कैसे आवाज देनी है? यू। कैसे रीड करना है? यू। जब ये यू साउंड देता है, उसके कुछ एग्जाम्पल करते हैं। साउंड ऑफ यू, यूटेंसिल, यूटेंसिल, यूटेंसिल मीन्स बर्तन। यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म। यूटेंसिल, यू, यूनिकॉर्न, यू, यूनिफॉर्म। यूटेंसिल, यू, यूटेंसिल, यू, यूनिफॉर्म, यू, यूनिकॉर्न, यू, यूनिफॉर्म, यू, यूटेंसिल। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब है जब साउंड ऑफ अल्फाबेट यू इसको अब रीड नहीं करेंगे, कुछ वर्ड्स में इसकी साउंड अ आती है। कैसी आती है? अ। कैसी साउंड? अ। यू की साउंड अ। एग्जाम्पल देखते हैं। अंडर, अंडर मीन्स नीचे, टेबल के नीचे है अंडर। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला। अंकल, अंकल। एग्जाम्पल कर देखते हैं। अंडर, अम्ब्रेला, अंकल। अंडर, अंडर, अम्ब्रेला, अंकल। अब देखा आपने, इसकी साउंड, यू की साउंड आ रही है इन वर्ड्स में। अंडर, अम्ब्रेला, अंकल, अटर। इस तरह से हम और भी एग्जाम्पल ढूंढ सकते हैं। आप ढूंढिएगा कि कब उसकी साउंड यू आती है, कब उसकी साउंड अ आती है। ऐसे वर्ड्स ढूंढना शुरू कीजिए। नेक्स्ट चलते हैं। अब यू की साउंड ऊ आती है। यू की साउंड ऊ। कौन सी साउंड? ऊ। यू की साउंड ऊ। अब देखें। लड्डू, पुट, उत्तर प्रदेश। लड्डू। यहाँ ऊ लास्ट में यू लगा है, उसको हम कैसे आवाज दे रहे हैं? ऊ की मात्रा से। लड्डू। प ऊ ट पुट, प पी को प उ ट पुट। उ तर, उत्तर। उ उत्तर, उ उत्तर। प उ ट पुट। डू, लड्डू, डू। देखो लास्ट में डी यू, डू। लास्ट में क्या बना? डी यू, डू। तो यहाँ पर यू की साउंड ऊ आती है। साउंड्स ऑफ अल्फाबेट वी, वो। एग्जाम्पल करते हैं। साउंड ऑफ अल्फाबेट वैन, वो वैन। अब वो कैसे रीड करना है?
ऊपर वाले टिथ नीचे वाले लिप्स के बीच वाले हिस्से में टच करें और फिर कहें वो कहें वो वैन। अब वो बोलते हुए आपके ऊपर वाले टिथ नीचे लिप्स के अंदर टच हो रहे हैं वो हो रहे हैं ना। ओके, वो वैन, वो विलेज, वो विलेज, वो वैन, वो विलेज, वो वैन, वो विलेज, वो वेजिटेबल, वो वेजिटेबल्स, वो वॉलीबॉल, वो वॉलीबॉल, वो वेजिटेबल्स, वो वॉलीबॉल। फर्स्ट अल्फाबेट वी, इसकी साउंड नीचे कैसे आ रही है? वो कैसे साउंड? वो साउंड। अब चलते हैं नेक्स्ट, साउंड ऑफ अल्फाबेट डब्ल्यू। अब डब्ल्यू को भी हम वो साउंड देते हैं, डब्ल्यू को भी वो साउंड देते हैं, वी को भी हम वो साउंड देते हैं और डब्ल्यू को भी वो साउंड देते हैं। अब ये कैसे रीड करना है, दोनों में कैसे डिफरेंस करना है? अब वी को हम जब रीड करते हैं, आवाज निकालते हैं, तो वी को करते हुए वी आपने लिप्स को खोल देना है, लिप्स को खोल देना है बोलते हुए वी। ओके, अब जब डब्ल्यू को रीड करना है, इसकी आवाज देनी है वो लिप्स को गोल करना है। जब डब्ल्यू को हमने आवाज देनी है तो लिप्स को गोल करके हुए बोलना है। वो बोलिए, लिप्स को गोल कीजिए, गोल लिप्स के साथ वो आवाज दे रहा है डब्ल्यू की। और वो वी वे, जब वी की साउंड आती है, विक्ट्री वाले वी की साउंड देनी है तो लिप्स को थोड़ा सा खोल देना है, बस इतना ही डिफरेंस है। ओके, अब देखते हैं, अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम करते हैं डब्ल्यू साउंड के लिए एग्जाम्पल। वो वॉच, वॉच, वो वॉच। देखिए डब्ल्यू है और वो की साउंड दे रही है, और आप ओंठ को गोल कीजिए। वी के लिए ओंठ खोल देने हैं और डब्ल्यू के लिए ओंठ गोल करने हैं, लेकिन आवाज दोनों में वो की रहेगी। ओके, वो वॉच, वो वॉच, वो वाटर, वो वाटर, पानी। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं, फिर से वो साउंड डब्ल्यू, वो वुड, वो वॉलनट, वो वुड, वो वॉलनट, वो वॉलनट अखरोट, वो वुड लकड़ी। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं, साउंड ऑफ एक्स, साउंड ऑफ एक्स। एक्स की कौन सी साउंड? दो साउंड्स हैं, एक्स की दो साउंड्स हैं। एक आती है एक्स की क्स, कैसी साउंड? क्स, क्स साउंड। एक दूसरा है ज, कैसी साउंड? ज। फिर से घसीटने वाला ज, जिसमें आवाज आपको घसीट के करनी पड़ती है बाहर। जो बोलिए, जो में आपको आवाज घसीटनी नहीं पड़ रही है, लेकिन ज बोलते हुए बाहर को झटका देना है, बाहर को छोड़ना है, सांस को छोड़ना है, हवा को छोड़ना है और संघर्ष करना है, घर्षण देना है या जोर लगाना है। ज। ओके, अब इसकी टू साउंड्स है क्स और ज। साउंड्स ऑफ अल्फाबेट एक्स, जब उसकी एक्स की साउंड क्स आती है, एक्स की साउंड क्स, क्स, कैसी साउंड? क्स। एग्जाम्पल करते हैं, एक्स की साउंड क्स, एक्स, एक्स, एक्सरसाइज, एक्सरसाइज, एक्स मास्टरी, एक्स मास्टरी। देखिए एक्स की साउंड यहाँ पर क्स, एक्स, एक्स, एक्स,
exercise. X mastery. X यहाँ पर एक्सरसाइज, एक्स मास्टरी, साउंड इसकी क्सो आती है. कैसी आती है? क्सो. अब देखते हैं एक्स की साउंड ज आती है. एक्स की साउंड ज, एक्स की साउंड ज, एक्स की साउंड ज. Xylophone, xylophone. Exam, xylophone. देखें, xylophone, xylophone. Egg, exam, देखें, exam. ई को ई रीड करते हैं, पीछे इसके पीछे एग्जाम, जैम, जेरोक्स, जियांग. इस तरह से एक्स की साउंड एक्स की साउंड दो साउंड्स है एक्स की, क्स और ज. अब चलते हैं नेक्स्ट, वाई. साउंड्स ऑफ अल्फाबेट वाई. वाई की 2 साउंड्स है, ई और यो. कितने साउंड्स है? 2 साउंड्स, ई और यो. ई साउंड भी देता है, जहां पर वाई होगा उसको अपने ई भी रीड करना है, यो भी रीड करना है. तो देखते हैं एग्जाम्पल में. वाई की साउंड जब ई आती है, वाई की साउंड जब ई आती है, क्या आती है? ई, ईयर, ईयर. 2020 ईयर लगा है, ईयर, ईयर. पिंकी, पॉप, पिंकी. यहाँ वाई लास्ट में क्या है? वाई लगा है, लास्ट में क्या है? वाई. इसको हम पिंकी, के बाद ई, की. पिंकी, की. शाय मतलब शर्मिला. ईयर, देखो वाई लगा है, वाई की साउंड ई, ईयर. वाई की साउंड कैसी दे रहे हैं? वाई की साउंड ई, ईयर. पिंकी, की. पिंकी, कई की. पिंकी. ओके. शाय, ई. या वाई की साउंड ई, वाई की साउंड ई. अब वाई की साउंड यो. जब वाई की साउंड यो देना है, कैसी साउंड देनी है? यो. वाई की साउंड यो. यस, यस. योगा. येलो. यस. योगा. येलो. अब है साउंड ऑफ अल्फाबेट जेड. इसको जी भी रीड करते हैं, अमेरिकन इंग्लिश में इसको ज पर जी रीड करते हैं, जी. अब यहाँ ज, इसकी साउंड कैसी देनी है? ज. कैसी साउंड देनी है? ज. जीब्रा. जीब्रा. जू. जू. जीब्रा. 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 जू. कैसी साउंड है जेड की? ज साउंड. कैसी साउंड है? ज साउंड. जीरो. जिप. जीरो. जिप. जीरो. जिप. जिप. ओके बच्चों, अब आप कंप्लीट कर चुके हैं अल्फ़ाबेट के साउंड्स A to Z. अब आपने घर पर खूब प्रैक्टिस करनी है
और खूब अभ्यास करना है। आसपास की सराउंडिंग में आपको चीज़ें मिलती हैं, ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं, वर्ड्स मिलते हैं, सबकी प्रैक्टिस करनी है। खूब आपने अपनी तरफ से अभ्यास करना है। आपके सामने बुक पड़ी है तो आप ब ब बुक बोलिए। गिलास पड़ा है, ग ग गिलास बोलिए। चेयर है, च च चेयर बोलिए। इस तरह से आप खूब प्रैक्टिस कीजिए और जितने भी चीजें हैं उनकी साउंड्स निकालिए। ओके, अब चलते हैं, तैयार हो जाइए अब नेक्स्ट के लिए। आर यू रेडी? चलते हैं क्विज टाइम के लिए। नाउ इट्स क्विज टाइम। ओके, रेडी? अगर आप इंटेलिजेंट हैं, आप शौक रखते हैं, बहुत इंटेलिजेंट हो गए हैं आप अल्फ़ाबेट की साउंड करते करते, तो आप चलिए जो आगे स्टेप्स हैं उनको फॉलो कीजिए। ओके, लेकिन उससे पहले आप लाइक बटन को प्रेस कीजिए। इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी तो ज़रूर पसंद कीजिए, लाइक कीजिए और एक बड़ा सा थंब दीजिए लाइक करते हुए। ओके, और इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। क्यों? ताकि मैम की वीडियो आपको सबसे पहले आए। जब भी मैम वीडियो भेजेंगी चैनल पे तो आपको सबसे पहले पहुंच जाएंगी। इसके लिए आपको जो रेड बटन है राइट साइड में नीचे, उसको प्रेस कीजिए, रेड बटन को प्रेस कीजिए। ओके, और बेल जो साथ में है उसको भी प्रेस कीजिए, क्योंकि तब आपको जल्दी से नोटिफिकेशन मिल जाती है। ओके, अगर आपको मैम की नई वीडियो चाहिए। अब क्विज टाइम, लेट्स स्टार्ट। ओके, अब बोलिए क्या क्या है और उसकी साउंड भी बोलिए। क्या क्या करना है? व्हाट इज साउंड, स्पेलिंग्स एंड प्रोनाउंसिएशन ऑफ फॉलोइंग्स। आपने जो पिक्चर सामने आनी है उसकी साउंड्स बतानी है, स्पेलिंग भी बतानी है और उसकी प्रोनाउंसिएशन कैसे उसको रीड करना है वैसे, और कौन सी उसकी साउंड्स आ रही है वो आपने एग्जाम्पल देना है। देखें, व्हाट इज दिस, बताइए क्या रीड करते हैं इसको और उसकी साउंड क्या आती है, कौन सा अल्फाबेट है सबसे पहले। ओके, दिमाग लगाइए, याद कीजिए, याद कीजिए। नेक्स्ट चलते हैं, ये क्या है इसको भी बताइए। व्हाट इज दिस? हाँ जी, बताइए। नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन सा है? नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3। ये है आपके क्वेश्चन 3 और बताइए इसके, और इसके आंसर आपने नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देने हैं। और ये भी बताइए ये क्या है। ये 3 पिक्चर्स और आ गई हैं, और नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6। अब बताइए 1 2 3 4 5 6, 6 आपके पास क्वेश्चन पूछे गए हैं। कौन सी साउंड्स हैं, कौन से अल्फाबेट्स हैं, कैसे इनको प्रोनाउंस करना है, कैसे आवाज निकालनी है, तो आपने आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। ओके, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आपकी मैम नेक्स्ट वीडियो लाएंगी तब तक आप इस पर खूब प्रैक्टिस करें और खूब साउंड का अभ्यास करें, नए वर्ड ढूंढें। आई होप आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद, बाय बाय।